أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون من أجل ذلك اسی وجہ سے كتبنا على بني إسرائيل ہم نے بني إسرائيل کو یہ فرمان لکھ دیا تھا أنه من قتل نفسا بغير نفس کہ جو کسی کو قتل کرے جبکہ یہ قتل نہ کسی اور جان کا بدلہ لینے کے لیے ہو او فساد فی الارض اور نہ کسی کے زمین میں فساد پھیلانے کی وجہ سے ہو فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا تو یہ ایسا ہے جیسے اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا وَمَنْ أَحْيَاهَا اور جو شخص کسی کی جان بچا لے فَكَأَنَّمَا أَحْيَ النَّاسَ جَمِيعًا تو یہ ایسا ہے جیسے اس نے تمام انسانوں کی جان بچائی وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ اور واقعہ یہ ہے کہ ہمارے پیغمبر ان کے پاس کھلی کھلی ہدایات لے کر آئے ثم ان كثيرا منهم بعد ذلك في الارض لمسرفون مگر اس کے بعد بھی ان میں سے بہت سے لوگ زمین میں زیادتیاں ہی کرتے رہے ہیں۔ اس آیت میں اللہ جل جلالہ نے بنی اسرائیل کا تذکرہ فرمایا ہے۔ اس سورت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے عقود کی پیروی کرنے، عقود کی پابندی کرنے کی ہدایت دی تھی۔ اس کے بعد اللہ جل جلالہ نے دو ایسی مثالیں بیان فرمائیں جن میں دو مختلف ایسے لوگوں کا بیان تھا جنہوں نے اللہ کے ساتھ اپنے عقود کو توڑ ڈالا۔ ایک مثال اللہ نے یہود کی بیان فرمائی اور دوسری مثال اللہ جل جلالہ نے قابیل کی بیان فرمائی جو حضرت آدم علیہ السلام کا بیٹا تھا اور جس نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کیا گیا اپنا وعدہ اور میثاق توڑا تھا۔ تو یہ دو مثالیں ہمارے سامنے بیان فرمائی گئیں تاکہ ہم ان کو دیکھ کر ہوش کے ناخن لیں کہ جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ اپنا کیا گیا وعدہ توڑ دیا تھا ان کا انجام دنیا اور آخرت میں کیا ہوا۔ اب آج کے اس سبق میں بھی اسی مثال کا تسلسل ہے جو پیچھے اللہ نے یہود کی مثال بیان فرمائی، ان کے مختلف جرائم کا تذکرہ فرمایا۔ آج کے سبق میں بھی اللہ جل جلالہ یہود ہی کی مثال بیان فرمائیں گے، ان کے مختلف قسم کے جرائم کا تذکرہ ہے اور ان جرائم کی وجہ سے اللہ نے ان پر جو قوانین لاگو کیے تھے ان کا تذکرہ آپ کو ملے گا۔ اسی آج کے سبق کے آخر میں منافقین کا بھی ذکر ہوگا۔ منافقین جو مدینہ میں رہتے تھے یا جو یہود میں سے منافقین تھے ان کا جو طرز عمل تھا اس کا بھی ذکر آئے گا، اور درمیان میں اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں سے مخاطب ہو کر جو مختلف ہدایات دیتے ہیں ان کا ذکر بھی آئے گا۔ یہ قرآن کریم کا اسلوب ہے کہ مختلف مواقع پہ اللہ جل جلالہ مختلف اسالیب اور مختلف انداز سے مسلمانوں کو مختلف قسم کی ہدایات دیتے رہتے ہیں۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قتل کے قانون کو بیان فرمایا ہے، اس سے متصل پیچھے اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا واقعہ بیان فرمایا کہ قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تھا۔ اب قابیل کے حابیل کو قتل کر دینے کی وجہ سے، یا یوں کہہ لیجئے کہ قتل کے جرم کی وجہ سے جو مفاسد پیدا ہوتے ہیں ان مفاسد کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ قانون بنا رکھا ہے کہ جو بھی آدمی قتل کرتا ہے اور جس شخص کو اس نے قتل کیا ہے وہ مقتول نہ تو قاتل ہو اور نہ وہ مقتول ایسا ہو کہ اس نے زمین میں فساد مچایا ہو۔ جب یہ دو جرائم اس شخص نے نہ کیے ہوں تو پھر تو معصوم انسان ہے اور اس کا خون بہانے کی کسی کو اجازت نہیں ہے۔ تو اگر کسی شخص نے ایسے شخص کو قتل کر دیا جس نے نہ تو قتل کر رکھا ہو اور نہ فساد فی الارض کا مرتکب ہو، تو ایسے شخص کا جو قاتل ہے وہ ایسا ہی سمجھا جائے گا جیسے اس نے تمام انسانیت کو قتل کر دیا۔
क्योंकि जो आदमी एक शख्स को कत्ल कर सकता है तो उसका ये मतलब है कि उसके दिल में इंसानी खून की हुरमत ही नहीं है, और अगर उसका बस चला तो वो सारी इंसानियत को कत्ल करने से भी दरेग नहीं करेगा। तो इसलिए फरमाया कि एक इंसानी जान को कत्ल करना ऐसा है गोया कि इसने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया। तो इसी कानून का यहाँ जिक्र है, मिन अजली जालिका, इसी वजह से। किस वजह से? कि कत्ल की वजह से जो मफासिद पैदा होते हैं और जो बदअमनी और फसाद ज़मीन में पैदा होता है उसको ख़त्म करने के लिए अल्लाह ने ये कानून बनाया। कानून क्या बनाया? कतबना आला बनी इसराइल, हमने बनी इसराइल को ये फरमान लिख दिया था, अन्नहु मन कतल नफ्सम बिगैरी नफ्सिन, कि जो शख्स किसी को कत्ल करे बिगैरी नफ्सिन, जबकि उसने यानी मकतूल ने किसी का खून नहीं बहाया, औ फसादिन फिल अर्ज़ी, और न ही उसने ज़मीन में फसाद मचाया है, तो वो एक मासूम इंसान है। और जो शख्स ऐसे मासूम इंसान को कत्ल करता है, फकअन्नमा कतल अन्नास जमीअ, तो ये ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया। अब मासूम इंसान को कत्ल करने की हुरमत तमाम इंसानों के लिए है, सिर्फ बनी इसराइल के लिए नहीं है। और यहाँ अल्लाह ने बनी इसराइल का खसूसियत के साथ जिक्र फरमाया कि हमने बनी इसराइल पर यह कानून लागू किया था। तो कानून तो सब के लिए है, तमाम इंसानों के लिए है। बनी इसराइल का जिक्र इस वजह से है कि उनके यहाँ कत्ल करने के मामले में जुर्रत बहुत ज़्यादा थी। उन्होंने अम्बिया अलैहिस्सलाम को नहीं छोड़ा, मुख्तलिफ अम्बिया को उन्होंने शहीद किया। तो बनी इसराइल चूंकि कत्ल के मामले में हद से बड़े हुए थे, इसलिए अल्लाह जल्ल जलालुहु ने यहाँ इस आयत में बनी इसराइल का खसूसियत के साथ जिक्र किया कि कत्ल के मफासिद के पेश नज़र हमने बनी इसराइल पर ये लागू किया था, हमने ये फरमान उनको लिख के दिया था कि जो शख्स भी किसी को कत्ल करे बग़ैर हक के कत्ल करे, कि मकतूल मासूम हो, न उसने खून बहाया, न उसने फसाद फिल अर्ज का इरतिकाब किया, तो ऐसे मासूम खून को बहाने वाला शख्स ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानियत को कत्ल किया। वमन अहया, और जो शख्स किसी की जान बचा ले, फकअन्नमा अहयन्नास जमीअ, तो जी ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानों की जान बचाई। जिस शख्स के दिल में इंसानियत के लिए रहम का जज्बा हो और वो किसी की जान बचाता है, तो इसका मतलब ये है कि अगर उसका बस चले तो वो तमाम इंसानों की जान बचाने से भी दरेग नहीं करेगा। तो एक इंसान की जान बचाना ऐसा है जैसे तमाम इंसानों की जान बचा लेना, और एक इंसान की जान लेना ऐसा है जैसे तमाम इंसानों की जान ले लेना। वलकद जाअतहुम रुसुलुना बिलबैनात, और हमारे पैगंबर उनके पास खुली खुली हिदायत लेकर आए, थुम्मा इन्न कसीरन मिनहुम बाद ज़ालिका फिल अर्ज़ लमुसरिफून, मगर उसके बाद भी उनमें से बहुत से लोग ज़मीन में ज़्यादतियाँ करते रहे। इसराफ हद से बढ़ने को कहते हैं, मुसरिफून यानी हद से बढ़े, कि अम्बिया अलैहिस्सलाम की तालीमात पर उन्होंने कान न धरा, अपनी मनमानी ज़िंदगी बसर करते रहे। इन्नमा जज़ा उल्लज़ीन युहारिबून अल्लाह व रसूला व यसअऊन फिल अर्ज़ फसादन अन युक़त्तलू अव युसल्लबू अव तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन खिलाफ अव युनफ़ऊ मिन अल अर्ज़ ज़ालिका लहुम ख़िज़्युन फिद दुनिया व लहुम फिल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम इल्लल्लज़ीन ताबू मिन क़ब्ल अन तक़दिरू अलैहिम फ़अलमू अन्ना अल्लाह ग़फ़ूरुर रहीम। इन्नमा जज़ा उल्लज़ीन युहारिबून अल्लाह व रसूला, बेशक उन लोगों की सज़ा ये है। किन लोगों की? अल्लज़ीन युहारिबून अल्लाह व रसूला, जो लोग अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करते हैं, व यसअऊन फिल अर्ज़ फसादन, और ज़मीन में फसाद मचाते फिरते हैं, उनकी सज़ा ये है। क्या है? अन युक़त्तलू, कि उन्हें कत्ल कर दिया जाए, औ युसल्लबू, या सूली पर चढ़ा दिया जाए, औ तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन खिलाफ, या उनके हाथ पांव मुखालिफ सिमतों से काट डाले जाएं, औ युनफ़ऊ मिन अल-अर्ज़, या उन्हें ज़मीन से दूर कर दिया जाए। ज़ालिका लहुम ख़िज़्युन फ़िद दुनिया, ये तो दुनिया में उनकी रुसवाई है, व लहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम, और आख़िरत में उनके लिए ज़बरदस्त अज़ाब है। इल्लल्लज़ीन ताबू मिन क़ब्ल अन तक़दिरू अलैहिम, हाँ वो लोग इससे मुस्तस्ना हैं जो तुम्हारे उनको काबू में लाने से पहले ही तौबा कर लें। फ़अलमू अन्नल्लाह गफूरुर रहीम, ऐसी सूरत में ये जान रखो कि अल्लाह बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है।
इस आयत को आयत हिराबा कहा जाता है। इसमें मुहारबा करने वालों, अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने वालों की सजा का बयान है। यहाँ तमहीदी तौर पर एक दो बातें समझ लीजिए। पहली बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानी जान को भरपूर हुरमत अता कर रखी है। चुनाचे एक इंसान के कत्ल में अगर दर्जनों इंसान मुलव्वस हों, सारी दुनिया ही क्यों ना मुलव्वस हो, तो उन सब को एक इंसानी जान को कत्ल करने की सजा में कत्ल करने का हुक्म है। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ फरमा रहे थे काबे के गिर्द, तो आपने काबे को मुखातब करके इरशाद फरमाया कि ए काबा, तेरी खुशबू कितनी शानदार है, तेरी पाकिजगी कितनी ज्यादा है, तेरा तकद्दस कितना ज्यादा है, लेकिन कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, इंसानी जान की हुरमत और तकद्दस तेरी हुरमत और तकद्दस से भी ज्यादा है। तो ये इंसानी जान की हुरमत है कि अल्लाह तबारक व ताला ने एक इंसानी जान को कितनी हुरमत अता कर रखी है। एक और रिवायत का मफहूम है कि सारी दुनिया का हलाक हो जाना, सारी दुनिया का बर्बाद हो जाना, ये अल्लाह जल्ल जलालुहु के हाँ हल्का है बनिस्बत किसी इंसान के कत्ल होने के। यानी एक तरफ दुनिया की सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएं, ये सारा सिस्टम ही मिलियमेट हो जाए, वो हल्का है बनिस्बत इसके कि किसी इंसान को नाहक कत्ल किया जाए। तो इंसानी जान की हुरमत इतनी ज़्यादा है। दूसरी बात यह है कि इंसानी जान की हुरमत उस वक्त तक है जब तक इंसान अपनी हुरमत को खुद पामाल न करे। इंसान अपनी हुरमत कब पामाल करता है? जब वो अल्लाह के अहकामात की खिलाफ वर्जी करता है और कोई ऐसा जुर्म कर बैठता है जिसके जवाब में उसको कत्ल किया जाए या उसके जिस्म के किसी उज़्व को काटा जाए। तो इंसानी जान की हुरमत खूब है बशर्ते के इंसान खुद अपनी हुरमत पामाल न करे। इसलिए कहा जाता है अरबी जुबान में इदा कानत अमीना समीना, कि जब तक ये अमीन है, अल्लाह ने जो अमानत दे रखी है उसको ये उठाए हुए है, उसकी पासदारी किए हुए है, तो उस वक़्त तक ये कीमती है। वइदा का वलम्मा खानत फहानत, और जैसे ही उसने खयानत की तो खयानत करने के बाद उसकी वो हुरमत ख़त्म हो गई, अब उसकी इहानत की जाएगी। चुनाचे एक इंसान अगर कत्ल करता है, कत्ल करने से थोड़ी देर पहले चंद लम्हे पहले उसकी जान महफूज थी, लेकिन कत्ल करने के बाद उसकी जान महफूज नहीं रहेगी, बल्कि अब कानून को हुक्म होगा कि जो कानूनी इदारे हैं वो उसे कैफरे किरदार तक पहुंचाएं। एक आदमी चोरी करता है तो चोरी करने से पहले उसके हाथ की हुरमत इतनी ज़्यादा थी कि अगर कोई आदमी किसी शख्स की एक उंगली को तलब करता है, उंगली काटता है, तो उंगली काटने की वजह से उसे बतौर दियत के 5 ऊंट अदा करने पड़ेंगे। तो एक उंगली की इतनी कदर व कीमत थी, लेकिन जैसे ही उसने खयानत की, चोरी की, तो अब वो हुरमत तकद्दस ख़त्म हो गया, अब इस हाथ को काट दिए जाने का हुक्म है। तो इंसानी जान मुअज्जज़ है बशर्ते कि वो खयानत न करे। जैसे ही उसने खयानत की तो उसकी वो तकदीस ख़त्म हो जाएगी और अब बतौर सज़ा के उसको कैफर किरदार तक पहुँचाया जाएगा और शरीयत ने जो भी सज़ा मुकर्रर की है वो उसको दी जाएगी। आगे चूंकि सजाओं का जिक्र है तो यहां मैं एक खुलासे के तौर पर आपको सजाओं के बारे में बता देता हूं कि शरीयत ने कितनी किस्म की सजाएं तजवीज फरमाई हैं। याद रखिए कि जो इंसान जुर्म करता है, जो भी जुर्म करता है, किसी आदमी का हक मारता है, किसी की जान को नुकसान पहुंचाता है, किसी के माल को नुकसान पहुंचाता है, तो वो दो किस्म के हुकूक को तलब करता है। एक तो वो अल्लाह के हुकूक में कमी करता है और दूसरे नंबर पर उस इंसान के हक में कमी करता है। तो दो हुकूक में कमी करने का वो मुर्तकिब होता है। अब शरीयत ने कुछ जराइम में अल्लाह के हक को गालिब रखा है और कुछ जराइम में बंदे के हक को गालिब समझा गया है, और उसी एतबार से फिर अल्लाह तबारक व ताला ने सजा भी तजवीज़ फरमाई है। चुनाचे सजाएँ 3 किस्म की हैं। पहले नंबर की जो सज़ा है उसे हद कहा जाता है, जिसकी जमा हुदूद आती है। हद उस सज़ा को कहते हैं जिसमें अल्लाह के हक को गालिब समझा जाता है। जब अल्लाह का हक गालिब है तो बंदे को हद मुआफ़ करने का इख्तियार भी नहीं है। और हुदूद कितनी किस्म की हैं? वो एक हद वो है जो कि डाका डालने की वजह से लगाई जाती है।
दूसरी हद वो है जो चोरी की वजह से लगाई जाती है, तीसरी हद वो है जो जिना की तोहमत की वजह से लगाई जाती है, चौथी हद वो है जो जिना की वजह से लगाई जाती है। ये चार हुदूद वो हैं जिनका जिक्र कुरान करीम ने किया है, और पांचवी हद शराब नोशी की है, और ये वो हद है जो सहाबा किराम के इजमा से मुकर्रर हुई है। तो पांच हुदूद हैं, और बाज़ हज़रात ने इसमें इर्तेदाद की सज़ा को भी शामिल किया है कि अगर कोई शख्स मुर्तद हो जाए तो उसे भी बतौर सज़ा के हद ही लगाई जाती। तो गोया कि हुदूद की कुल अकसाम छः हो गई। पहले नंबर पर डाके की सजा, डाके की हद, दूसरे नंबर पर चोरी की हद, तीसरे नंबर पर जिना की तोहमत लगाने की हद, चौथे नंबर पर जिना की हद, पांचवें नंबर पर शराब नोशी की हद, और छठे नंबर पर इर्तेदाद की हद। ये छः हुदूद हैं। इनमें चूंकि अल्लाह का हक गालिब होता है, लिहाजा किसी शख्स को ये सजा मुआफ करने का इख्तियार नहीं है। तफसील आगे आएगी। ये सजाओं की पहली किस्म है। दूसरी किस्म वो है जिसमें बंदे के हक को गालिब समझा गया है, और उसे किसास कहते हैं। अब कोई आदमी किसी को जानी नुकसान पहुंचा दे तो उसे बतौर सजा के उतना ही जानी नुकसान पहुंचाया जाएगा जितना उसने पहुंचाया है। एक आदमी दूसरे को कत्ल करता है तो किसासन उसे भी कत्ल किया जाएगा। एक आदमी दूसरे के जिस्म के उजुव को तलफ करता है, उसका दांत तोड़ता है, उसका हाथ काटता है, उसकी नाक तोड़ता है, तो जवाब में उसको भी उसी तरीके से सजा दी जाएगी और इसको किसास समझा जाएगा। और किसास चूंकि हक़ुल अब्द है, बंदे का हक इसमें गालिब समझा गया। अल्लाह का हक भी इसमें है लेकिन इसमें बंदे के हक को गालिब समझा गया, लिहाजा बंदा चाहे तो इसको मुआफ भी कर सकता है। चुनाचे मक्तूल के वरसा अगर कातिल को मुआफ कर दें तो फिर कातिल को किसासन कत्ल नहीं किया जाता। ये हुदूद और किसास के दरमियान फर्क है कि हुदूद को मुआफ करने का इख्तियार बंदों के पास नहीं है। तीसरे नंबर की वो सजाएं हैं जिनको शरीयत ने मुतय्यन नहीं किया बल्कि हाकिम की सवाबदीद पर छोड़ा है, उनको ताज़ीरात कहा जाता है। ताज़ीर वो सज़ा है जो शरीयत ने हाकिम की सवाबदीद पर छोड़ी है। ये कम से कम भी हो सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा भी हो सकती है, कैद की शक्ल में भी हो सकती है, दो चार कोड़ों की शक्ल में भी हो सकती है, और सज़ाए मौत की शक्ल में भी हो सकती है। शरीयत ने हाकिम को इख्तियार दिया है कि अगर वो ज़रूरी समझे तो बतौर ताज़ीर के किसी शख्स को सज़ाए मौत देने के अहकाम भी दे सकता है। अलबत्ता वो सजाए मौत बतौर हद या किसास के नहीं होगी बल्कि ताज़ीरन होगी। तो ये तीन किस्म की सजाएं हैं। अब इस आयत को देखें, इन्नमा जज़ाउल्लज़ीन युहारिबून अल्लाह व रसूल, जो लोग अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करते हैं, वह यसाउन फिल अर्ज़ फसादन, और ज़मीन में फसाद मचाते फिरते हैं, तो उनकी ये सजा है जो आगे बयान की जा रही है। पिछली आयत में आपने पढ़ा कि जो आदमी किसी ऐसे शख्स को कत्ल करता है जिसने कत्ल का इर्तिकाब नहीं किया या जिसने फसाद फिल अर्ज का इर्तिकाब नहीं किया, तो गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। अब फसाद फिल अर्ज का जिक्र हुआ था तो यहां अल्लाह तबारक व ताला ने फसाद फिल अर्ज की एक सूरत को बयान फरमाया, और वो सूरत क्या है? मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अगर कुछ लोग एक मुसल्लह जत्था बना लें, एक प्रेशर ग्रुप तश्कील दे दें, असलहे का इंतज़ाम भी करें, अददी कुव्वत भी उनके पास हो, और ताकत के बल बोते पर निज़ाम को चैलेंज करें इस तरीके से कि लोगों के माल को नुकसान पहुंचाएं, लोगों की जानों को नुकसान पहुंचाएं, जिसे आम इस्तेलाह में डाका कहा जाता है। डाके के लिए ज़रूरी होता है कि वो अलल ऐलान हो, कुछ लोग जमा हो जाएँ और नाका लगा कर लोगों को अलल ऐलान लूट मार करें, अलल ऐलान लूटें, और उनके पास असलहा भी हो, ताकत भी हो, तो उसे डाका कहा जाता है। तो अगर कुछ लोग ताकत और असलहे की बलबोते पर लोगों की जान और अमवाल को नुकसान पहुंचाते हैं, या फिर कुछ लोग असलहे की बलबोते पे हुकूमत वक्त के खिलाफ उठते हैं, जिसे बगावत कहा जाता है, तो चाहे कोई शख्स बगावत करे, कोई जमात बगावत करे, या कोई जमात डाका जनी और राहजनी का जो जुर्म है उसका इर्तिकाब करे, तो उसकी सज़ा क्या है? आगे अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी सज़ा को बयान फरमाया। तो फरमाया कि जो लोग अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करते हैं उनकी सज़ा ये है। अब अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करने का क्या मतलब? अल्लाह से लड़ाई करना तो मुमकिन ही नहीं है। तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इसका मतलब ये है कि अल्लाह और उसके रसूल ने जिन लोगों के अमवाल और जानों को महफूज करार दिया था,
ان کو یہ نقصان پہنچاتے ہیں، تو گویا کہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا، اور زمین میں فساد مچاتے پھرتے ہیں۔ تو گویا کہ پیچھے جو فساد فی الارض کا ذکر ہوا، یہاں قرآن کریم نے فساد فی الارض کی ایک صورت کو ذکر کیا۔ اب آیت میں یہ وضاحت نہیں ہے کہ وہ ڈاکہ ڈالتے ہیں یا وہ بغاوت کرتے ہیں، یہ مفسرین نے مختلف روایات کو دیکھتے ہوئے یہاں فساد فی الارض یا یسعون فی الارض فسادن کی تفسیر یہ فرمائی کہ کچھ لوگ ایک مسلح جتھا بنا لیں، طاقت حاصل کریں، اسلحہ حاصل کریں، اور اسلحے اور عددی قوت کے بل بوتے پر وہ لوگوں کے اموال لوٹیں، لوگوں کی جانوں کو نقصان پہنچائیں، جسے عام اصطلاح میں ڈاکہ ڈالنا کہتے ہیں۔ تو اگر کچھ لوگ ایسا جرم کریں تو ان کی سزا کیا ہے؟ اَن یُقَتَّلُوا، انہیں قتل کیا جائے گا۔ او یُصَلَّبُوا، یا انہیں سولی پہ چڑھایا جائے گا۔ او تُقَطَّعَ أَيْدِيهِمْ، یا ان کے ہاتھ کاٹے جائیں گے۔ وَأَرْجُلُهُمْ، پاؤں کاٹے جائیں گے، من خلاف، مخالف سمتوں سے، یعنی ایک طرف کا ہاتھ اور دوسری طرف کی ٹانگ، تو مخالف سمت سے ہاتھ پاؤں کاٹے جائیں گے۔ او ینفوا من الارض، یا انہیں زمین سے دور کر دیا جائے گا۔ تو یہاں پر اس آیت میں چار قسم کی سزاؤں کا بیان ہے۔ انہیں قتل کیا جائے گا، انہیں سولی پر لٹکایا جائے گا، ان کے ہاتھ پاؤں مخالف سمت سے کاٹے جائیں گے، اور یا انہیں زمین سے دور کر دیا جائے گا۔ یہ چار قسم کی سزائیں ان لوگوں کو دی جائیں گی جو کہ ڈاکہ ڈالتے ہیں، رہزنی کرتے ہیں، اسلحے اور طاقت کے بل بوتے پر لوگوں کی جان اور مال کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اب یہ چار قسم کی سزاؤں کی نوعیت کیا ہوگی، کس کو کون سی سزا دی جائے گی؟ تو مفسرین فرماتے ہیں کہ ڈاکہ ڈالنے میں کچھ تفصیل ہوتی ہے۔ ایک ڈاکو وہ ہوتا ہے جو کہ کسی کو قتل کر دیتا ہے۔ اگر ڈاکو کسی کو قتل کرتا ہے تو جواب میں اس کو بھی قتل کیا جائے گا۔ اور دوسری شکل یہ ہوتی ہے کہ ڈاکو کسی کو قتل بھی کرتا ہے اور ساتھ مال بھی چھینتا ہے۔ اگر ڈاکو کسی کو قتل بھی کرے اور ساتھ مال بھی چھینے تو ایسے ڈاکو کو سولی پر لٹکایا جائے۔ اور تیسری شکل یہ ہے کہ ڈاکو قتل تو نہیں کرتا، جان بچ جاتی ہے، لیکن مال چھین لیتا ہے۔ تو اگر کوئی شخص ایسا ڈاکہ ڈالے جس میں وہ کسی کو جانی نقصان نہ دے بلکہ اس کا مال لوٹ کے لے جائے، تو اس کی سزا یہ ہے کہ اس کے ہاتھ پاؤں مخالف سمت سے کاٹے جائیں گے۔ اور اگر کوئی ڈاکو کسی کو نہ قتل کرے اور نہ کسی کا مال لوٹے یا اسے موقع نہ ملے، وہ صرف لوگوں میں خوف و ہراس پھیلائے، تو خوف و ہراس پھیلانے والے کی سزا ہے او ینفوا من الارض، کہ اسے زمین سے دور کر دیا جائے گا۔ اب اس کی تشریح میں بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ اسے جلاوطن کیا جائے گا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف اس قول کی نسبت کی جاتی ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ اگر اسے جلاوطن کریں گے تو جہاں جائے گا وہاں فساد مچائے گا، لہٰذا ایسے شخص کی سزا یہ ہے کہ اسے قید میں ڈال دو۔ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے نفی فی الارض یا ینفو من الارض کی تفصیل یہ بیان فرمائی کہ اسے قید میں ڈال دیا جائے۔ تو ڈاکہ ڈالنے والا یا ڈاکو چار قسم کے جرائم کا ارتکاب کرتا ہے، اور ان چاروں قسم کے جرائم کے بدلے میں اس کے لیے چار سزائیں ہیں۔ جس جرم کا ارتکاب کرے تو حاکم وقت اسی کے مناسب حال اس کے لیے سزا تجویز کرے گا۔ اسی طریقے سے جیسے آج کل ہوتا ہے کہ ڈاکو مال بھی لوٹ لیتا ہے، بعض اوقات جانی نقصان بھی پہنچا دیتا ہے، اور کبھی کبھار خواتین کی عصمت دری بھی کر جاتے ہیں۔ تو اگر کسی ڈاکو کے بارے میں شہادتوں کے ذریعے ثابت ہو جائے کہ اس نے کسی کی عصمت دری کی ہے، کسی کا ریپ کیا ہے، اور شرعی طریقے سے ثابت ہو جائے تو اس پر زنا کی حد بھی لگائی جائے گی۔ تو یہ مختلف سزائیں ہیں جنہیں اس آیت میں قرآن کریم نے بیان فرمایا۔ انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ، جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے لڑائی کرتے ہیں، ویسعون فی الارض فسادا، اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، تو ان کی سزا کیا ہے؟ ان یقتلوا، کہ وہ قتل کیے جائیں گے۔ کب قتل کیے جائیں گے؟ جب ڈاکہ ڈالنے والا یا بغاوت کرنے والا عوام میں سے کسی کو قتل بھی کرے تو جواب میں اسے قتل کیا جائے گا۔ او یصلبوا، اگر ڈاکو قتل بھی کرے اور مال بھی لوٹے تو اسے سولی پہ چڑھایا جائے گا۔ اور فقہا فرماتے ہیں کہ اسے سولی پر زندہ چڑھا کر نیزے کے ذریعے اسے قتل کیا جائے گا، اور یہ مجمع عام میں ہوگا تاکہ لوگ اس کو دیکھیں اور اس سے عبرت حاصل کریں۔ او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، یا ان کے ہاتھ پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ ڈالے جائیں۔ یہ اس وقت ہوگا جب ڈاکو کسی کو قتل نہ کرے بلکہ صرف مال لوٹے،
او ينفو من الارض, یا زمین سے دور کر دیا جائے, قید کر دیا جائے. یہ اس وقت ہوگا جب ڈاکو نہ تو قتل کرے اور نہ مال لوٹے, بلکہ صرف لوگوں کو ڈرانے دھمکانے کا کام کرے. ذالک لہم خزی فی الدنیا, یہ تو دنیا میں ان کی رسوائی ہے. یعنی یہ جو سزا دی جا رہی ہے یہ ان کے لیے دنیا کی رسوائی ہے. ولہم فی الآخرت عذاب عظیم, اور آخرت میں ان کے لیے زبردست عذاب ہے. اس آیت کے اس حصے کو بنیاد بنا کر مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ جو حدود میں سزائیں دی جاتی ہیں یہ سزا آخرت کے جرم کو معاف نہیں کرتی. گویا کہ حد حدود زواجر ہوتی ہیں, تنبیہات ہوتی ہیں, یعنی حد زجر اور تنبیہ کے لیے لگائی جاتی ہے. اگر آخرت میں سزا معاف کروانی ہے تو اس کے لیے اس کو الگ سے توبہ کرنی پڑے گی. یعنی کوئی ڈاکو ہے یا کوئی چور ہے, کوئی شراب نوش ہے, کوئی زانی ہے, اسے حد لگائی جاتی ہے. تو یہ تو دنیا میں اس کے جرم کی سزا ہو گئی, اب اس نے آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچنا ہے تو اس کے لیے اس کو توبہ کرنی پڑے گی. تو فرمایا ذالک لہم خزی فی الدنیا, یہ تو دنیا میں ان کی رسوائی ہے. ولہم فی الآخرت عذاب عظیم, اور آخرت میں ان کے لیے زبردست عذاب ہے. الا الذین تابوا, ہاں وہ لوگ جو توبہ کر لیں. کب؟ من قبل ان تقدروا علیہم, اس سے پہلے ان تقدروا علیہم کہ تم ان پہ قدرت پاؤ. یعنی قانون کے گرفتار کرنے سے پہلے پہلے اگر ڈاکو باز آ جائے, توبہ کر لے, تو اب ایسے ڈاکو پر حد نہیں لگائی جاتی. ویسے میں نے عرض کیا تھا کہ حدود میں معافی کرنے کا اختیار کسی کو نہیں ہے, لیکن ڈاکہ ڈالنے کی حد ایسی حد ہے جس میں قرآن کریم نے خود استثناء دیا ہے اس ڈاکو کو جو کہ گرفتار ہونے سے پہلے پہلے توبہ تائب ہوتا ہے اور اپنے آپ کو قانون کے سپرد کر دیتا ہے, تو ایسے ڈاکو کو کسی قسم کی حد نہیں لگائی جاتی. ریاست کا جو حق ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گرفتار ہونے سے پہلے پہلے توبہ کرنے سے معاف فرما دیتا ہے. البتہ اس نے اگر کسی کا مال لوٹا ہے تو وہ معاف نہیں ہوگا, بلکہ اس کو وہ مال دینا پڑے گا. اسی طریقے سے اگر اس نے کسی کو قتل کیا ہے, اب یہاں اسے جواب میں جو قتل کیا جائے گا وہ بطور قصاص کے قتل کیا جائے گا, وہ بطور حد کے قتل نہیں کیا جائے. چنانچہ اگر یہاں پر ورثا جو ہیں اس کو معاف کرنا چاہیں تو اب کر سکتے ہیں. چنانچہ ایک اس کی مختلف مثالیں بھی ملتی ہیں. مروان بن حکم بنو امیہ کا حکمران تھا. روایات میں آتا ہے کہ جب یہ مدینہ منورہ کا گورنر تھا تو اس کے زمانے میں علی اسدی کے نام سے ایک ڈاکو تھا مشہور, جس نے مدینہ منورہ کے باہر ایک جتھا بنا رکھا تھا اور مسلح کاروائیاں کر کے لوگوں کو لوٹتا تھا. ایک مرتبہ کوئی قافلہ رکا ہوا تھا, اس قافلے میں کوئی شخص تلاوت کر رہا تھا اور اس آیت کی تلاوت کر رہا تھا کہ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, کہ آپ کہہ دیجئے کہ میرے وہ بندے جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا, جو حد سے تجاوز کر چکے ہیں, ان سے کہہ دیجئے کہ اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہ ہو. تو اس ڈاکو نے جب یہ آیت سنی تو وہ اس قاری کے پاس گیا, اس کو کہا ذرا دوبارہ یہ آیت پڑھنا. دوبارہ اس نے وہ آیت پڑھی تو اس نے اپنی تلوار میان میں ڈالی اور مدینہ منورہ شہر میں جا کے اپنے آپ کو قانون کے حوالے کرنے کے لیے پیش ہو گیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا ہاتھ پکڑ کے مروان بن حکم جو گورنر تھا اس کے پاس لے گئے اور یہ آیت پڑھی اور فرمایا کہ اب تم اس کو حد نہیں لگا سکتے. اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ ان کے زمانے میں کوئی ڈاکو تھا, اس نے توبہ کر لی, تو توبہ کرنے کے بعد جب وہ پیش ہوا تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو حد نہیں لگائی. ڈاکو کے لیے یا کوئی مسلح گروپ ایسا ہو جو لوگوں میں خوف و ہراس پھیلاتا ہے, قتل و غارت گری کرتا ہے, یا نظام کے خلاف وہ مسلح جد و جہد کرتا ہے, شریعت نے دیگر حدود کے برعکس اس کو یہ استثناء دیا ہے کہ توبہ کرنے کے گرفتار ہونے سے پہلے پہلے توبہ کر کے پیش ہو جاؤ تو تمہیں معاف. اور اس میں ایک سیاسی مصلحت ہے, کیونکہ ہر مسلح گروہ پر قابو پانا حکومت وقت کے لیے آسان نہیں ہوتا. بعض اوقات بڑی خون ریزی کرنی پڑتی ہے مسلح گروہوں پر قابو پانے کے لیے. تو شریعت نے ایسے مسلح گروہوں کے لیے ایک راستہ رکھا ہے, ان کی ترغیب کے لیے, کہ ان کو ترغیب ملے کہ اگر ہم توبہ تائب ہو جائیں, اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دیں, تو شریعت میں ہمارے لیے پھر معافی ہے. جیسے میں نے دو مثالیں آپ کے سامنے رکھیں کہ اس کی مثالیں اسلامی نظام میں ملتی ہیں کہ جہاں کسی ڈاکو نے توبہ کر لی, پیش ہوا, تو پھر
कानून ने, खिलाफत इस्लामिया ने उसको हद नहीं लगाई। तो फरमाया इल्लल्लज़ीन ताबू मिन क़ब्ल अन तक़दिरू अलैहिम, हाँ वो लोग इससे मुस्तस्ना हैं जो तुम्हारे उनको काबू में लाने से पहले ही तौबा कर लें। फ़अलमू अन्नल्लाह गफूरुर रहीम, ऐसी सूरत में ये जान रखो कि अल्लाह बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। यानी अल्लाह मेहरबान है जब उसने तौबा कर ली, और तौबा भी ऐसे वक्त की जब अभी कानून ने उसे गिरफ्तार नहीं किया था, तो फिर जो रियासत का हक है जो पीछे बयान हुआ वो अल्लाह मुआफ़ कर देगा, रियासत फिर वो हद उसको नहीं लगा सकती। हाँ अगर उसने किसी बंदे का हक मारा है, चाहे माल की शक्ल में हो या जानी नुकसान की शक्ल में हो, तो उस बंदे को उसका हक दिलाया जाएगा, और अगर वो बंदा वहाँ मुआफ़ करना चाहे तो वो मुआफ़ कर भी दे, वो कर सकता है। तो ये एक टेक्निकल फ़र्क है, इसको समझ लें कि डाकू को अगर कत्ल किया जाए बतौर हद के, तो वहाँ पे उस कत्ल को मुआफ़ करने का हक किसी को नहीं है, और अगर डाकू को कत्ल किया जाए बतौर किसास के, तो वहाँ पे उस कत्ल को मुआफ़ करने का इख्तियार कातिल के वरसा को है। या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीलता वजाहिदू फी सबीलिही लअल्लकुम तुफ्लिहून। या अय्युहल्लज़ीन आमनु, ए ईमान वालों, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, वब्तगू इलैहिल वसीला, और उस तक पहुँचने के लिए वसीला तलाश करो, वजाहिदू फी सबीलिही, और उसके रास्ते में जिहाद करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, उम्मीद है कि तुम्हें फलाह हासिल होगी। अब यहाँ यहूद के मुख्तलिफ जराइम को बयान करने के दरमियान अल्लाह तबारक व ताला मुसलमानों से मुखातब हैं कि तक्वा इख्तियार करो, अल्लाह तबारक व ताला ने जिन चीज़ों से रोका है उनसे रुको, और नेक आमाल में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो। तो यहाँ मुसलमानों को एक किस्म की तरगीब दी जा रही है। तो पहले फरमाया इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, यानी अल्लाह ने जिन चीज़ों से तुम्हें रोका है उनसे रुक जाओ, वब्तगू इलैहिल वसीला, और उसके रास्ते में वसीला तलाश करो। वसीले का क्या मतलब है? मुख्तसरन इस मसले की मैं वजाहत करता हूँ। ये भी हमारे यहाँ बड़ा एक पेचीदा मसला बना हुआ है, हालांकि इसमें कोई पेचीदगी नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो वसीले में इतना आगे बढ़ जाते हैं के इंसानों से मांगने लग जाते हैं, और कुछ हजरात सिरे से इसका इनकार कर बैठते हैं। तो एतदाल का रास्ता क्या है? मुफस्सिरीन ने इस आयत के ज़िमन में जो कुछ बयान किया है उसका खुलासा मैं अर्ज़ किए देता हूँ। वसीला लुगत में जुड़ने को कहते हैं, जोड़ने को। वसीला चाहे सीन के साथ हो या स्वाद के साथ हो, वसल स्वाद के साथ हो तो उसका माना ताल्लुक़ जोड़ना होता है। इसी तरह वसल अगर सीन के साथ हो तो उसका माना भी ताल्लुक़ जोड़ना होता है। अलबत्ता इसमें एक तकनीकी नौइयत का फ़र्क है कि वसल अगर स्वाद के साथ हो तो उसका मतलब है जिस तरीके से भी हो ताल्लुक़ जोड़ लिया जाए, और अगर वसल सीन के साथ हो तो उसका मतलब यह है कि ताल्लुक़ जोड़ा जाए लेकिन मोहब्बत के साथ। तो सीन के साथ जो वसल है उसमें मोहब्बत का माना पाया जाता है कि किसी के साथ आप ताल्लुक़ जोड़ें मोहब्बत के साथ। तो अल्लाह के साथ, अल्लाह तक पहुंचने के लिए वसीला इख्तियार करो, वसीला तलाश करो, यानी अल्लाह तबारक व ताला के साथ अपना ताल्लुक मोहब्बत की बुनियाद पर इस्तवार करो। अल्लाह जल्ल जलालुहु के साथ आपके ताल्लुक की बुनियाद मोहब्बत पर हो। ये तो इसका लुगवी माना था। इसी तरीके से वसीला और भी कई मानी में इस्तेमाल होता है। वसीला का एक माना मरतबा होता है, एक माना इसका तकर्रुब है, यानी अल्लाह तक पहुँचने के रास्ते इख्तियार करो कि अल्लाह की कुर्बत तुम्हें मिल जाए, अल्लाह के यहाँ तुम्हें बुलंद मरातब हासिल हो जाएं, और कुर्बत हासिल करने के लिए और अल्लाह के यहाँ बुलंद मरातब हासिल करने के लिए जो भी तुम्हें ज़रिया मिलता है उसे इख्तियार करो। तो ख़ुलासा ये निकला कि अहले ईमान को हुक्म है कि अल्लाह जल्ल जलालहु के साथ अपने ताल्लुक़ की बुनियादें मोहब्बत पर इस्तवार करो, और अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने की कोशिश करो। इसी तरीके से वसीला एक जन्नत में एक बुलंद तरीन मकाम का भी नाम है, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये अल्लाह की मखलूक में सिर्फ एक शख्स को मिलेगा, और मुझे उम्मीद है कि मैं वही हूँ, वो मैं ही हूँ, मुझे मिलेगा। चुनाचे हम अजान के बाद जो दुआ करते हैं, आति मुहम्मद अनिल वसीला, कि या अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम वसीला अता फरमाइए। बहरहाल ये वसीले के मुख्तलिफ मानी थे। खुलासा यही है कि अल्लाह ताला तक पहुँचने के, अल्लाह की कुर्बत हासिल करने के लिए ज़राए इख्तियार करना। अब वो ज़राए क्या हैं? अक्सर मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ज़राए से मुराद आमाल हैं, कि अच्छे आमाल के ज़रिए
अल्लाह जल्ल जलालुहु तक इंसान पहुंचने की कोशिश करे, ऐसे आमाल इख्तियार करे, ऐसे आमाल अपनाए कि जिनकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला के हाँ उसे कुर्बत के दरजात मिले। इसी तरीके से बाज़ मुफस्सिरीन ने इस ज़राए की तफसील में वसअत इख्तियार की है और इसमें जहाँ अपने ज़ाती आमाल को शुमार किया है वहाँ अल्लाह के किसी नेक बंदे के साथ, किसी बरगुजीदा बंदे के साथ जो इंसान को मोहब्बत होती है उस मोहब्बत को भी बतौर वसीले के इस्तेमाल किया जा सकता है। चुनाचे एक शख्स यूँ कहे कि या अल्लाह फ़लाँ वली आपका बरगुजीदा बंदा है और मुझे उसके साथ मोहब्बत है आपकी रज़ा के लिए, तो मुझे उस मोहब्बत के तुफैल ये चीज़ अता फरमा दीजिए। तो जिस तरीके से इंसान अपने आमाल की बुनियाद पर अल्लाह तबारक व ताला की कुर्बत हासिल करता है तो उसी तरीके से किसी बुज़ुर्ग, किसी वली या किसी बरगुजीदा बंदे, किसी अल्लाह के पैगंबर अंबिया में से किसी बरगुजीदा पैगंबर के साथ जो इंसान को मोहब्बत होती है उसी मोहब्बत को बुनियाद बनाकर भी कोई शख्स अल्लाह तबारक व ताला से दुआ कर सकता है। चुनाचे इसी तफसील की रोशनी में वसीले की कई किस्में बयान की जाती हैं। पहली किस्म को कहते हैं तवस्सुल बिल आमाल। तवस्सुल बिल आमाल का मतलब यह है कि एक आदमी अपने आमाल की बुनियाद पे अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करे या आमाल की बुनियाद पे अल्लाह तबारक व ताला की कुर्बत हासिल करने की कोशिश करे। जैसे मशहूर रिवायत है कि कुछ लोग गार में बंद हो गए थे, उन्होंने गार से निकलना था तो ये उन्होंने फैसला किया कि हम में से हर शख्स को अपने किसी नेक अमल की बुनियाद पर अल्लाह से दुआ करनी चाहिए। एक ने अपने नेक अमल की बुनियाद पर दुआ की तो वो चट्टान थोड़ी हट गई, दूसरे ने की मज़ीद हट गई, तीसरे ने की तो वो हट गई। तो इस तरीके से उन्होंने अपने आमाल को बुनियाद बनाकर अल्लाह के हुजूर दुआ फरमाई जो अल्लाह ताला ने कबूल फरमाई, इसे तवस्सुल बिल आमाल कहते हैं और तवस्सुल बिल आमाल सब के यहाँ जायज़ है। दूसरी किस्म है तवस्सुल बिज़ात, यानी किसी शख्स की ज़ात को बुनियाद बनाकर अल्लाह तबारक व ताला से कोई चीज़ मांगना। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि किसी बुज़ुर्ग की मोहब्बत को बुनियाद बना लेना कि या अल्लाह मेरी जो इसके साथ मोहब्बत है तो उसका मैं आपको वास्ता देता हूँ कि मुझे फ़लाँ चीज़ अता फरमाइए। अब तवस्सुल बिज़ात में भी कुछ तफसील है। तवस्सुल बिज़ात का एक पहलू ये है कि जिसके तवस्सुत से आप दुआ कर रहे हैं वो ज़िंदा है, और दूसरी किस्म ये है कि जिसके तवस्सुत से आप दुआ कर रहे हैं वो दुनिया से रुख्सत हो चुका है। अगर किसी के तवस्सुत से आप दुआ करें और वो ज़िंदा हो तो इसमें भी कोई काबिल ज़िक्र इख्तिलाफ़ नहीं है, क्योंकि इसके बारे में रिवायत मौजूद है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे उनको खड़ा करके उनके वसीले से अल्लाह तबारक व ताला से दुआ मांगी कि या अल्लाह हम पहले आपके नबी के तवस्सुल से दुआ किया करते थे तो अब हम आपके हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के तवस्सुल से दुआ करते हैं। तो ये तवस्सुल बिज़ात की एक किस्म है। तवस्सुल बिज़ात की दूसरी किस्म ये है कि जिसके वसीले से आप दुआ कर रहे हैं वो शख्सियत इस दुनिया में नहीं है। जैसे कोई बुज़ुर्ग फौत हो चुके हैं, दुनिया से जा चुके हैं, कोई अल्लाह का बरगुजीदा बंदा है वो इस दुनिया में नहीं है और आप उसकी मोहब्बत का वास्ता देकर अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करते हैं। तो तवस्सुल के इस किस्म में इमाम इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह को इख्तिलाफ़ है, वो इस किस्म को तस्लीम नहीं करते और बाकी जो अइम्मा हैं, इमाम मालिक हैं, इमाम अबू हनीफा हैं, दीगर मुख्तलिफ अइम्मा हैं, उनके यहाँ तवस्सुल की ये किस्म भी जायज़ है। अलबत्ता उसकी अपनी हदूद हैं कि इंसान अल्लाह तबारक व ताला से मांगे और अपने आप को शिर्क के अदना जो शुबा है उससे भी अपने आप को बचाने की कोशिश करे, उसके बाद अगर वो तवस्सुल करता है तो उसकी इजाज़त है। अल्लामा सुक्की रहिमहुल्लाह मशहूर इमाम गुजरे हैं, उन्होंने तवस्सुल के इस किस्म की इंतहाई शद्दोमत के साथ हिमायत फरमाई है। चुनाचे वो ये फरमाते हैं कि अगर कोई आदमी अपने किसी अमल की बुनियाद पर अल्लाह से दुआ करता है तो दुआ में तो असल आजजी होती है ना। एक आदमी अपने अमल की बुनियाद पे दुआ करता है और दूसरा वो आदमी है जो कहता है कि या अल्लाह मेरे पल्ले तो कुछ नहीं है, ये फ़लाँ बुज़ुर्ग हैं या पैगंबर हैं, मुझे इनके साथ मोहब्बत है तो बस यही मोहब्बत ही मेरे पास है तो इस मोहब्बत का वास्ता है कि मेरा फ़लाँ काम कर दीजिए, तो दोनों में से आजजी किस में ज़्यादा है। एक आदमी कहता है कि मेरा फ़लाँ अमल है तो इसमें एक एतबार से ताली पाई जाती है कि मैंने अमल किया है और उस अमल की बुनियाद पर अल्लाह से मांग रहा हूँ,
और एक आदमी कहता है मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, अलबत्ता जो अल्लाह के बरगुजीदा लोग हैं, अल्लाह का उनके साथ एक ताल्लुक है, उस ताल्लुक की बुनियाद पर मैं अल्लाह तबारक व ताला से मांगता हूँ, तो उसको मांगने में किसी किस्म की कोई कोई हर्ज नहीं है और कोई मुजायका नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इत्तक़ुल्लाह, अल्लाह से डरो, वब्तगू इलैहिल वसीला, और उस तक पहुँचने के लिए वसीला इख्तियार करो, वसीला तलाश करो। अब जो हजरात तवस्सुल बिज़ात को तस्लीम नहीं करते, वो ज़रिए को महदूद फरमा देते हैं, वो ये कहते हैं कि इसका मतलब ये है कि अपने आमाल के ज़रिए अल्लाह तबारक व ताला के करीब जाओ, और ज़ाहिर है कि ये मफहूम भी आयत में के ज़ुमरे में आता है। और जो हजरात तवस्सुल बिज़ात के भी कायल हैं, वो ज़रा ज़रिए में तवस्सो के कायल होते हैं, और वो यूँ समझते हैं कि अल्लाह तक पहुँचने के लिए जो भी ज़रिया हो वो इख्तियार करो, चाहे वो आपके आमाल हों और या किसी नेक शख्सियत के साथ, किसी बरगुजीदा हस्ती के साथ आपकी मोहब्बत हो, लेकिन दोनों सूरतों में मांगा अल्लाह से जाए। वजाहिदू फी सबीलिही, और उसके रास्ते में जिहाद करो। अब जिहाद का आम तौर पर मतलब किताल समझा जाता है कि मुसल्ला जिद्दोजहद करना, लेकिन याद रखिए कि जिहाद के माने में वसअत है, जिहाद एक कुरानी इस्तिलाह है, कहीं इससे मुराद किताल होता है मुसल्लत जिद्दोजहद, और कभी इससे इसमें वसअत होती है कि किसी भी किस्म की जिद्दोजहद करना। एक आम मुसलमान है, उसे हर वक्त मुख्तलिफ किस्म की महाज पर लड़ना पड़ता है, एक तरफ शैतान के मुकाबले में लड़ना है, दूसरी तरफ अपने नफ्स को शिकस्त देनी है, तीसरी तरफ माहौल में ऐसी कुव्वतें होंगी जो उसे नेक रास्ते पर नहीं चलने देती, तो उनके खिलाफ वो बरसर पैकार होगा। तो एक मुसलमान हर वक्त इसी जिद्दोजहद में रहता है, हर वक्त उसे ये चौमुखी लड़ाई लड़नी पड़ती है। तो ये मतलब है वजाहिदू फी सबीलिही, उसके रास्ते में जिहाद करो, यानी उसके रास्ते में जिद्दोजहद करो, इस तरह जिद्दोजहद करो कि जो भी चीज़ हायल हो तो उसके साथ टकरा जाओ, उसका मुकाबला करो, चाहे वो शैतान हो, चाहे वो आपकी नफसानी ख्वाहिशात हों, चाहे वो माहौल में फैली हुई शैतानी कुव्वतें हों, उनके खिलाफ बरसर पैकार होकर अल्लाह जल्ल जलालहु तक पहुँचने की कोशिश करो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, उम्मीद है कि तुम्हें फलाह हासिल होगी। इन्नल्लज़ीना कफरू लौ अन्न लहुम मा फिल अर्ज़ जमीअन व मिस्लहु माहु लियफ्तदू बिही मिन अज़ाबि यौमिल क़ियामति मा तुक़बिल मिनहुम व लहुम अज़ाबुन अलीम। इन अल्लज़ीना कफरू, बेशक जिन लोगों ने कुफर अपनाया, लौ अन्न लहुम मा फिल अर्ज़ जमीअन व मिस्लहु माहु, ज़मीन में जितनी चीज़ें हैं वो सब उनके पास हों और उतनी ही और भी हों, लियफ्तदू बिही मिन अज़ाबि यौमिल क़ियामति, ताकि वो क़्यामत के दिन के अज़ाब से बचने के लिए ये सब फ़िदिया में पेश करें, मा तुक़ब्बिल मिनहुम, तब भी उनकी ये पेशकश कबूल नहीं की जाएगी, वह लहुम अज़ाबुन अलीम, और उनको दर्दनाक अज़ाब होगा। पीछे हुक्म हुआ कि अल्लाह तक पहुँचने का तरीक़ाकार इख्तियार करो, अब जो शख्स इनकार करता है, कुफर के रास्ते पर चलता है, तो इस आयत में उसका बयान है कि आज तो तुम कुफर कर रहे हो, लेकिन याद रखो कि क़ियामत के दिन तुम्हें इतना पछतावा होगा कि तुम्हारी ये तमन्ना होगी कि ज़मीन में जितनी भी चीज़ें हैं वो सब हो जाएं और उनके बराबर और भी हो जाएं और वो सारी मुझे मिल जाएं और मैं क़ियामत के इस अज़ाब को टालने के लिए बतौर फ़िदिये के अल्लाह को पेश करूं तो उनसे कोई चीज़ कबूल नहीं की जाएगी। जिस तरीके से इंसान रिश्वत देकर सज़ा से बच जाता है, तो बतलाया गया कि क़ियामत के दिन इस तरह की कोई, इस तरह का कोई हरबा कारगर नहीं होगा। मा तुक़ब्बिल मिनहुम, यह पेशकश उनसे कबूल नहीं की जाएगी, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनको दर्दनाक अज़ाब होगा। युरीदूना अन यख़रुजू मिनन नार, वो चाहेंगे कि आग से निकल जाएँ, वमा हुम बिख़ारिजीन मिनहा, हालांकि वो उससे निकलने वाले नहीं हैं, वलहुम अज़ाबुन मुक़ीम, और उनको ऐसा अज़ाब होगा जो कायम रहेगा। जहन्नम का जो अजाब है, कोई शख्स उससे निकलने की हिम्मत नहीं कर सकेगा और न वहाँ से वो किसी सूरत में निकल सकता है। वसारिकु वसारिकतु फक्तअउ अयदीहुमा जज़ाअन बिमा कसबा नकालम मिनल्लाह वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम फमन ताबा मिन बाद ज़ुल्मिही व अस्लहा फइन्नल्लाह यतूबु अलैह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। वसारिकु, और जो मर्द चोरी करेगा, वसारिकतु, और जो औरत चोरी करे, फ़क्तअउ अयदीहुमा, दोनों के हाथ काट दो,
जज़ाअम बिमा कसबा, ताकि उनको अपने किए का बदला मिले, नकालम मिन अल्लाह, और अल्लाह की तरफ से इबरतनाक सजा हो। वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम, और अल्लाह साहिब इख्तदार भी है, साहिब हिकमत भी है। फमन ताबा मिन बाद ज़ुल्मी, फिर जो शख्स अपनी ज़ालिमाना कार्रवाई से तोबा कर ले, व असलहा, और मामलात दुरुस्त कर ले, फ़इन्नल्लाहा यतूबु अलैह, तो अल्लाह उसकी तोबा कबूल कर लेगा। इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। पीछे इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युहारिबूनल्लाह वाली आयत में फसाद फिल अर्ज की एक किस्म आपने पढ़ी थी कि जहाँ कुछ लोग मुसल्ला होकर अपनी अददी कुव्वत की बुनियाद पर लोगों के माल लूटें, जिसे डाका कहा जाता है। यहाँ फसाद फिल अर्ज ही की एक दूसरी किस्म का बयान है, जिसे उर्फ आम में चोरी कहा जाता है। चोरी के बारे में फुकहा फरमाते हैं कि जो शख्स कीमती माल ऐसी जगह से खुफिया तौर पर उठाए जिस जगह की हिफाजत का बंदोबस्त किया गया हो, तो उसे चोरी कहा जाता है। कोई भी ऐसी जगह हो जो महफूज हो, जहाँ चौकीदार हो या लॉक लगा हुआ हो, और वहाँ से कोई शख्स माल उठाए, तो उसका ये अमल चोरी कहलाता है। चोरी और डाके में ये एक तकनीकी फ़र्क है कि डाका अलल ऐलान होता है, कुव्वत की बुनियाद पर होता है, और चोरी खुफिया तरीके से होती है, हीले और तदबीर की बुनियाद पर होती है। तो यहाँ चोरी की सज़ा का बयान कि जो शख्स चोरी करता है, चाहे वो मर्द है या औरत है, तो उसकी सज़ा ये है कि उसका हाथ काट दो। अब यहाँ एक दो बातें समझ लें कि चोरी की हद उस चोर पर लागू होती है जिसने एक ख़ास निसाब के मुताबिक माल चोरी किया हो। इसमें फुकहा का इख्तिलाफ़ है। बाज़ हज़रात फरमाते हैं कि जिस शख्स ने माल चोरी किया, वो कितना भी हो, कम ही क्यों ना हो, उस शख्स को बतौर सज़ा के चोरी की हद उसको लगाई जाएगी। और दीगर फुकहा फरमाते हैं कि नहीं, हर चोर को सज़ा नहीं दी जाती, बल्कि जो शख्स एक ख़ास की निसाब जो है चोरी करने की जुर्रत करे, तो उसे बतौर हद के सज़ा दी जाएगी, उसका हाथ काटा जाएगा। अब निसाब कितना है? इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्ला के यहाँ 10 दिरहम है कि जो शख्स इतने मालियत का माल चोरी करे, खुफिया मकाम से चोरी करे, तो उस शख्स को बतौर सज़ा के हद लगाई जाएगी, उसका हाथ काटा जाएगा। इसी तरह कुछ चीज़ों का इस्तिस्ना है, मुख्तलिफ रिवायात में और सहाबा किराम के तर्ज़ अमल को बुनियाद बनाकर फुकहा ने कुछ चीज़ों को मुस्तस्ना रखा है। चुनाचे अगर कोई शख्स सब्ज़ी चोरी करता है, फल चोरी करता है, खाना चोरी करता है, तो उसे हद नहीं लगाई जाती। तो गोया कि जो चीज़ें जल्दी ख़राब होने वाली हैं, उन्हें कोई शख्स चोरी कर लेता है, तो उसे हद नहीं लगाई जाती। क़हत के दौरान कोई चोरी करता है, उसे हद नहीं लगाई जाती। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तर्ज़ अमल यही था। इसी तरह ये फलों और सब्ज़ियों और खाने का इस्तिस्ना एक रिवायत में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीज़ों को मुस्तस्ना करार दिया। इसी तरीके से अगर कोई शख्स ऐसे माल से चोरी करता है जिसमें उसकी शराकत हो, अपने हिस्से से ज़ायद ले लेता है, तो यानी खयानत का मुर्तकिब होता है, तो ऐसे शख्स को भी हद नहीं लगाई जाती। चुनाचे फुकहा फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स माले बैतुल माल से चोरी करता है, हुकूमती ख़जाने से चोरी करता है, तो चूंकि हुकूमती ख़जाने में उसका भी हक होता है, शराकत होती है, लिहाजा बैतुल माल से चोरी करने वाले को हद नहीं लगाई जाती। इसका ये मतलब नहीं होता कि उसे आज़ाद छोड़ दे, बल्कि उसे हद नहीं लगाई जाएगी, बाकी हाकिम वक्त ताज़ीरन उसे कोई भी सज़ा दे सकता है। तो ये तो सिर्फ उस सज़ा की तायीन में फ़र्क है कि हद नहीं लगाई जाएगी, हाँ हाकिम वक्त अपनी सवाबदीद की बुनियाद पे उसे कोई भी सज़ा दे सकता है। एक बात समझ लीजिए कि चूंकि हुदूद में सज़ा सख्त होती है, इसलिए शरीयत ने हुदूद को नाफिज करने का जो तरीक़ाकार है वो भी सख्त रखा है। ज़िना की सज़ा सबसे सख्त है, तो उसके सबूत के लिए शराइत भी कड़े हैं कि 4 मर्द गवाह होने चाहिए, फिर जाके ज़िना का जो जुर्म है वो साबित होता है, और वो चशमदीद गवाह। हाँ, जहाँ वो चशमदीद गवाह न मिलें, किसी और तरीके से जुर्म साबित हो जाए, तो फिर हाकिम वक्त ताज़ीरन उसे सज़ा दे सकता है। वो उसको फसाद फिल अर्ज़ के जुर्म में जानी को सज़ाए मौत भी दे सकता है, फांसी पर भी लटका सकता है, लेकिन उस सज़ा को फिर ताज़ीर कहा जाएगा, उसे हद नहीं कहा जाएगा। तो हुदूद चूँकि सख्त हैं, तो शरीयत ने उसको नाफिज करने का तरीका भी सख्त रखा है। मामूली से शुबे की वजह से हद साकित हो जाती है, यानी जहाँ भी मुकदमा चलने के दौरान कोई शुबा आ गया, तो हद साकित हो जाएगी, अब उसे हद नहीं लगाई जाएगी, अब हाकिम वक्त अपनी सवाबदीद की बुनियाद पर उसे सजा देगा।
शरीयत ने रास्ता इसलिए रखा है चूँकि हुदूद में माफ़ी का इख्तियार किसी को नहीं है, तो जहाँ शुबा आ जाए वहाँ हद साकित हो गई। अब हाकिम वक्त के सवाबदीद है कि वो चाहे तो माफ़ कर दें और चाहे तो अवाम की मसलहत के खातिर उसे कोई भी सज़ा दे दें। तो ये चोरी के हद की तफसीलात हैं कि एक आदमी किसी महफूज खुफिया मकाम से 10 दिरहम के बराबर या इससे जायद मालियत का माल चोरी करता है तो बतौर सज़ा के उसे हद लगाई जाएगी। अब कुरान करीम ने कहा फ़क्ताउ अयदियहुमा, यानी मर्द हो या औरत हो उनके हाथ काट दो। अब हाथ कौन से काटो और कहाँ तक काटो, चूँकि कुरान करीम ने इसकी वजाहत नहीं की तो रिवायात के बुनियाद पर फुकहा ने इसकी तायीन फरमाई है कि दायां हाथ काटा जाएगा और ये कलाई तक पोंछे तक काटा जाएगा। अब ये सज़ाएँ बज़ाहिर बड़ी सख्त हैं, हम अगर इसकी तफसीलात में न भी जाएँ आप सिर्फ इसके असरात देख लें, नतायज देख लें कि दुनिया के जिस खित्ते में ये शरी सज़ाएँ नाफिज हैं वहाँ चोरी का रेशो देख लें, नस्बत देख लें, और दुनिया के जिस खित्ते में ये सज़ाएँ नाफिज नहीं हैं वहाँ जराइम की शरह देख लें, रेशो देख लें, आपको खुद ही पता लग जाएगा कि ये जो सज़ाएँ हैं अगरचे सख्त हैं लेकिन इनके असरात सोसाइटी पर क्या पड़ते हैं। वसारिकु वसारिकतु फक्ताउ अयदियहुमा, अगर कोई मर्द चोरी करे या औरत चोरी करे तो दोनों के हाथ काट दो, यानी जुर्म के मामले में मसावात है। ऐसा नहीं है कि कोई खातून चोरी करे तो आदमी उसे इस्तिस्ना दे दें, बल्कि जिस तरीके से मर्द को सज़ा मिलती है चोरी की वैसी औरत को भी मिलेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में बनू मखज़ूम की एक खातून का मुकदमा पेश हुआ जिसका नाम फातिमा था, जिसने चोरी की थी। तो ये एक बुलंद ख़ानदान था, आला ख़ानदान समझा जाता था, तो उन्होंने सफारिश के लिए हज़रत उसामा बिन जैद को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा। हज़रत उसामा बिन जैद जैद बिन हारसा के बेटे थे जो हुज़ूर अलैहि सलाम के मुतबन्ना मुबोले बेटे थे, तो इनसे आप अलैहि सलाम को बड़ा लाड और प्यार था, तो उनको भेजा कि जाके सफारिश करें। वो जब सफारिश के लिए हाजिर हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़बनाक हुए। आपने फरमाया क्या हुदूद के मामले में सफारिश की जाएगी, और अगर ये तो बनू मखज़ूम की फ़ातिमा है, अगर मेरी बेटी फ़ातिमा भी ये अमल करती तो मैं उसको भी यही सज़ा देता। यानी हुदूद के मामले में किसी किस्म की न तो सफारिश सुनी जाती है और न ही किसी किस्म की मुआफ़ी को देखा जाता। यहाँ शरीयत ने मर्द को पहले रखा, औरत को बाद में रखा। और जहाँ पे ज़िना का की सज़ा का बयान है वहाँ अज़ानी या तो वज़ानी, वहाँ खातून का जिक्र पहले किया, मर्द का जिक्र बाद में किया, क्योंकि खातून में शर्म व हया ज़्यादा होती है बनिस्बत मर्द के। अगर कोई खातून जिना का इर्तिकाब करती है तो वो उसके लिए ज़्यादा कबी है कि अल्लाह ने उसे शर्म व हया की सिफत दी थी और वो फिर भी ये जुर्म कर रही है। और यहाँ चोरी में मर्द को पहले रखा गया क्योंकि अल्लाह ने उसे मर्दानगी दी है, कुव्वत दी है, वो चाहता तो कमा सकता था अपने लिए लेकिन उसने कमाई के बजाय चोरी का रास्ता मुंतखब किया। तो मर्द चोरी करे या औरत चोरी करे उन्हें उनके हाथ काटे जाएंगे, जजा अम भी माँ का सबा, ताकि अपने किए का बदला मिले, नकाल अम मिनल्ला, और अल्लाह जल्ल जलालुहु की तरफ से ये एक इबरतनाक सज़ा भी हो। वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम, अल्लाह ताला साहिब इख्तदार भी है, साहिब हिकमत भी है। फमन ताबा मिन बादी ज़ुल्मिही, फिर जो शख्स अपनी ज़ालिमाना कार्रवाई से तोबा कर ले, वह असलह और मामलात दुरुस्त कर ले, फ़इन्नल्लाह यतूबु अलैह, तो अल्लाह उसकी तोबा कबूल कर लेगा, इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। यानी अगर कोई चोर चोरी करता है, चोरी करने के बाद उस पर हद जारी हो जाती है तो दुनिया में उसकी सज़ा हो गई, आखिरत का मामला रह गया, तो आखिरत के मामले को साफ करने के लिए अगर वो तोबा कर लेता है और तौबा करने के बाद अपनी हरकतें भी सही कर ले, अपने मामला दुरुस्त कर ले, तो अल्लाह जल्ल जलालू उसको माफ़ कर देंगे, अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है। तो यहाँ तौबा हद को साकित करने के लिए नहीं है बल्कि तौबा उखरवी सज़ा को माफ़ करने के लिए है। मैंने पहले अर्ज़ किया कि हुदूद को माफ़ नहीं किया जा सकता, न तो तौबा से मुआफ़ होते हैं और न कोई हाकिम वक्त मुआफ़ कर सकता है, न कोई शख्स मुआफ़ कर सकता है, बल्कि ये रियासत ने हर हाल में लागू करने होते हैं और हुदूद की तमाम तर शरायत को मद्देनजर रखते हुए। अलम तालम अन्नल्लाह लहू मुल्कु समावाति वल अर्द युअज़्ज़िबु मन यशा व यग़फ़िरु लिमन यशा वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर,
كل شيء قدير الم تعلم کیا تم نہیں جانتے ان اللہ له ملک السماوات والارض کہ آسمانوں اور زمین کی حکمرانی صرف اللہ کے پاس ہے یعذب من یشاء وہ جس کو چاہے عذاب دے ویغفر لمن یشاء اور جس کو چاہے بخش دے واللہ علی کل شیء قدیر اور اللہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے سزاؤں کا قانون بیان فرمانے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی قدرت جتلا رہا ہے کہ اللہ جل جلالہ زمین و آسمان کا مالک ہے وہ جسے چاہے عذاب دے جسے چاہے سزا دے جس کے لیے چاہے جو بھی سزا تجویز کرے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر قادر ہے اور جس کو چاہے وہ معاف کر دے جس کے لیے وہ چاہے تو استثناء رکھے تو اللہ تبارک و تعالی قدرت رکھتا ہے وہ غالب ہے اور اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر من الذین قالوا آمنا بافواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذین هادوا سماعون للکذب سماعون لقوم آخرین لم یأتوا یحرفون الکلم من بعد مواضعه یقولون ان اوتیتم هذا فخذوه وان لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا اولئك الذين لم يرد الله ان يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الاخره عذاب عظيم یا ایھا الرسول اے پیغمبر لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر من الذین قالوا آمنا بافواههم جو لوگ کفر میں بڑی تیزی دکھا رہے ہیں وہ تمہیں غم میں مبتلا نہ کریں یعنی ایک تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے زبان سے تو کہہ دیا ہے کہ ہم ایمان لائے ولم تؤمن قلوبهم مگر ان کے دل ایمان نہیں لائے ومن الذین هادوا سماعون للکذب سماعون لقوم آخرین لم یأتوا اور دوسرے وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہودیت کا دین اختیار کر لیا ہے یہ لوگ جھوٹی باتیں کان لگا لگا کر سننے والے ہیں ان لوگوں کی خاطر سنتے ہیں جو تمہارے پاس نہیں آتے یحرفون الکلم من بعد مواضعه جو الفاظ کا موقع محل طے ہو جانے کے بعد بھی ان میں تحریف کرتے ہیں یقولون کہتے ہیں ان اوتی تم هذا اگر تمہیں یہ حکم دیا جائے فخذوه تو اس کو قبول کر لینا وان لم تؤتوه اور اگر یہ حکم نہ دیا جائے فاحذروا تو بچ کر رہنا ومن يريد الله فتنته اور جس شخص کو اللہ فتنے میں ڈالنے کا ارادہ کر لے فلن تملک له من الله شيئا تو اسے اللہ سے بچانے کے لیے آپ کا کوئی زور ہرگز نہیں چل سکتا اولئک الذین لم يريد الله ان يطهر قلوبهم یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ نے ان کے دلوں کو پاک کرنے کا ارادہ نہیں کیا لهم في الدنيا خزي ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے ولهم في الاخره عذاب عظیم اور انہی کے لیے آخرت میں زبردست عذاب ہے اب یہاں سے دوبارہ وہی مضمون بیان ہو رہا ہے جو پیچھے اللہ نے بیان فرمایا جہاں یہود کے مختلف جرائم کا بیان تھا تو یہاں بھی روئے سخن دوبارہ یہود کی طرف مڑ گیا ہے ان آیات کے پس منظر میں مفسرین نے مختلف واقعات کو بیان فرمایا ہے چنانچہ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ یہود کے ایک مرد اور عورت نے جو دونوں شادی شدہ تھے انہوں نے زنا کے جرم کا ارتکاب کیا اب یہود کے اپنے قانون میں زنا کے جرم کی یہ سزا تھی کہ جو شادی شدہ مرد اور عورت اس جرم کا ارتکاب کریں تو انہیں سنگسار کیا جائے گا رجم کیا جائے گا لیکن یہود نے اس قانون کو بدل رکھا تھا اپنا منمانے طریقے سے وہ سزا دیتے تھے کہ اگر کوئی طاقتور آدمی ہوتا اور اس جرم کا ارتکاب کرتا تو وہ اسے رجم نہیں کرتے تھے بلکہ کسی اور طریقے سے اس کو سزا دیتے تھے اس کو اس کا منہ کالا کر کے گدھے پر سوار کرنے پر ہی اکتفا کر لیتے تھے تو ایسے ہی کسی موقع پہ جب ایک مرد اور عورت نے زنا کیا تو یہود نے آپس میں یہ طے کیا کہ ہم یہ معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاتے ہیں اور ان کا مقصد یہ تھا کہ شاید مسلمانوں کے قانون میں اس سزا اس جرم کی سزا نرم ہو ہماری بنسبت وہ یہ چاہتے تھے کہ یہ مجرم بچ جائیں سزائے موت سے رجم سے سنگساری سے بچ جائیں اب بچنے کے لیے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا چاہتے تھے چنانچہ جب یہ مقدمہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے تورات میں اس جرم کی سزا کیا ہے تو انہوں نے تورات کھولی اور پڑھنا شروع کی اور جہاں تورات کی آیت میں مذکور تھا کہ شادی شدہ مرد اور عورت زنا کرنے والوں کو رجم کیا جائے گا تو پڑھنے والے نے اس پہ انگلی رکھ دی اس کو چھوڑ دیا وہاں عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھے جو سابقہ یہود کے بڑے عالم تھے اور مسلمان ہو چکے تھے
उन्होंने उसका पोल खोला और रिवायात में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ मौजूद यहूद के बड़े आलिम इब्ने सूरिया को कसम दी कि तुम्हें कसम है उस ज़ात की जिसने तुम्हें तुम्हारे आबा अजदाद को फिरौन के जुल्म से निजात दी और तूर पर तुम्हें शरीयत अता की, तुम्हें उस ज़ात की कसम है, सच सच बताओ कि तुम्हारे तौरात में इसका हुक्म क्या है। तो मजबूर होकर फिर उसने बताया कि हमारे तौरात में भी इसका हुक्म यही है कि इसको संसार किया जाए। तो इस तरीके से तहरीफ करते थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आने का मकसद इंसाफ का हुसूल नहीं था बल्कि बदनीयती के साथ आते थे कि शायद हमें वहाँ से कोई छूट मिल जाए। तो उनके इस तर्ज अमल का अगली आयात में बयान होगा। फरमाया या अय्युहर रसूल, ए पैगंबर। इमाम राज़ी रहिमहुल्लाह ने यहाँ ये नुक्ता लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ तरीक़ों से खिताब फरमाया है, कहीं या अय्युह नबी कहा, और दो मकामात ऐसे हैं जहां अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या अय्युहर रसूल कहकर मुखातब किया है और इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक एजाज है क्योंकि रिसालत बुलंद मरतबा है। दो मकामात ऐसे हैं जहां अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या अय्युहर रसूल कह के मुखातब किया। कुरान करीम में कहीं पर आपको ऐसी आयत नहीं मिलेगी जहां अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर या मोहम्मद कह के आपको मुखातब किया हो, या अय्युहर नबी कहा, या अय्युहर रसूल कहा, और मुख्तलिफ तरीक़ों से ऐसे अलकाबात के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़िताब किया जाता है जिसमें अल्लाह तबारक व ताला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान ताल्लुक का इजहार होता है। तो या अय्युहर रसूल, ए रसूल, ला यहज़ुनका अल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्र, ला यहज़ुनका, आपको गमगीन न करें उन लोगों का तर्ज़ अमल। कौन लोग? अल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्री, जिन्होंने कुफर में बड़ी तेज़ी दिखाई है। चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत पर शफीक थे, रहीम थे, और लोगों के गुनाहों को देख के, दीन से उनकी दूरी को देख के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुड़ते रहते थे और कुरान करीम में अल्लाह को ये कहना पड़ा लअल्लक बाख़िउन नफ्सका, कि कहीं ऐसा ना हो कि आप अपने आप को नुकसान न दे बैठे अल्लाह यकूनु मोमिनीन, के ये मोमिन नहीं हो रहे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर तसल्ली के फरमाया जा रहा है कि इनके तर्ज अमल को देखकर आप गमगीन न हो। कौन? मिनल्लज़ीना क़ालू आमन्ना बिअफ़वाहिहिम, एक तो वो लोग हैं जो अपनी ज़ुबान से कहते हैं कि हम ईमान लाए, यानी मुनाफिकीन, वलम तुमिन क़ुलूबुहुम, हालांकि उनके दिलों में ईमान नहीं है, एक तरफ वो हैं, और दूसरी तरफ कौन है? व मिनल्लज़ीना हादू, दूसरी तरफ यहूदी हैं। यानी ये दो मुख्तलिफ तबकात आपके गिर्दोपेश में है, एक मुनाफिकीन हैं, दूसरी तरफ यहूद हैं। तो इनके तर्ज अमल को देख कर आप गमगीन न हों, आप गम महसूस न करें। व मिनल्लज़ीना हादू, और दूसरे वो लोग हैं जिन्होंने यहूदियत का दीन इख्तियार किया। समाउन लिल्कज़िबी, अब यहाँ से यहूद के कुछ जराइम का बयान है। समाउन, ये खूब सुनने वाले हैं, लिल्कज़िबी, झूठ को, यहूद झूठ को बड़े शौक से सुनते थे, और किसके लिए सुनते हैं? लिकौमिन आखरीन, दूसरों के लिए सुनते हैं, और वो दूसरे कौन हैं? लम यातू का, जो आपके पास नहीं आते, यानी पैगंबर के पास नहीं आते। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि यहूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते थे और उनका मकसद ये होता था कि वहाँ जाकर हमें कोई ऐसी बात मिल जाए जिसको बुनियाद बनाकर हम मुसलमानों के ख़िलाफ़ जासूसी करें, दीगर उन लोगों को जाकर बताएं जो यहाँ नहीं आ सकते। तो जासूसी और बदनीयती की वजह से आते थे, तो उनका जिक्र है। समाउन लिल्कज़िबी, एक तो ये लोग झूठी बातें कान लगा के सुनते हैं, यानी यहूद को झूठ सुनने का बड़ा शौक है, मुसलमानों के बारे में कोई भी प्रोपेगंडा कर दे तो ये उस पर यकीन कर लेते हैं क्योंकि इनके दिल में खोट है, एक इनका जुर्म ये है। और दूसरा जुर्म क्या है? समाउन, ये कान लगा के सुनते हैं उन लोगों के लिए, लिकौमिन आखरीन लम यातू, उन दूसरे लोगों के लिए जो आपके पास नहीं आते। ये दो जराइम हुए, पहला जुर्म क्या था कि ये झूठ सुनने के दिल दादा है, और दूसरा जुर्म क्या है कि ये मजलिस नबी में बैठते हैं इस्लाह के लिए नहीं, जासूसी के लिए बैठते हैं। और तीसरा जुर्म क्या है? युहर्रिफून अल-कलिमा मिन बादी मवाज़िही, कि ये अल्फाज का मौका महल तय होने के बाद उसमें तहरीफ करते हैं।
जैसे मैंने आपको इस आयत का पस मंजर सुनाया कि इन्होंने जिना की सजा को तब्दील कर दिया, तौरात में सजा और थी, इन्होंने अपनी मर्जी से तब्दील कर दिया। तो अल्लाह की किताब में तौरात में इन्होंने लफ्जी तहरीफ भी की, मानवी तहरीफ भी की। यकूलून और ये कहते हैं इन ऊती तुम हाजा, अगर तुम्हें ये हुक्म दिया जाए फखुजू तो उसको कबूल कर लो, के यानी हुजूर अलैहिस्सलाम के दरबार में आ रहे और मकसद इंसाफ का हुसूल नहीं है बल्कि मकसद ये है कि शायद हमें छूट मिल जाए। चुनाचे अपने लोगों से कहते हैं कि दरबार नबवी में जाओ, फैसला करवाओ, अगर तुम्हें ये वाला फैसला मिल जाए जो तुम्हारे हक में हो फखुजू तो उसको ले लो, वह इल्लम तो हो, और अगर तुम्हें यह फैसला ना मिले तुम्हारे खिलाफ फैसला हो तो फहजरो तो उससे बच जाओ। यानी ये उनका एक जुर्म है कि इस तरह बदनीयती के साथ वो जनाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आ रहे। वमन युरीदिल्लाहु फितनतहु, और जिस शख्स को अल्लाह फितने में डालने का इरादा कर ले फलन तमलिक लहू मिनल्लाहि शैआ, तो उसे अल्लाह से बचाने के लिए आपका कोई जोर हरगिज नहीं चल सकता। इंसानों में से कुछ वो लोग होते हैं जो गलत रास्ते पे चलते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनको कुछ आजमाइशों में डाल देता है, मकसद ये होता है कि इनके अंदर का खैर सामने आ जाए, शर छुप जाए। लेकिन अगर आजमाइश में डालने के बावजूद भी उनके अंदर खैर की कुव्वत उभर कर सामने ना आए तो उसका ये मतलब है कि अब ये मुजस्सम शर हो चुका है, इसने अपने अंदर की खैर को मिटाया हुआ है और इसके ऊपर शर ही शर हावी है। लिहाजा ऐसा शख्स उसको हिदायत कोई भी शख्स नहीं दे सकता क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी हिदायत का इरादा नहीं किया। अल्लाह ने उसकी हिदायत का इरादा नहीं किया मतलब क्या कि अल्लाह ने तो उसको वार्निंग दी मुख्तलिफ तरीक़ों से लेकिन उसने अपने खैर का कुमिलियाँ मेट किया हुआ है और मुजस्सम शर बना फिरता है। तो जो शख्स खुद हिदायत का इरादा न करे तो अल्लाह ताला भी उसे हिदायत नहीं देता। उलाइकल्लज़ीना लम युरीदिल्लाहु अन युतहहिरा कुलूबहुम, ये वो लोग हैं कि अल्लाह ने उनके दिलों को पाक करने का इरादा नहीं किया। क्यों नहीं किया? उनके अपने करतूत की वजह से। चुनाचे कोई भी शख्स तौबा करे अल्लाह तौबा कबूल करता है, लेकिन अगर कोई तौबा ही नहीं करता, एक लम्हे के लिए भी अल्लाह के दरबार में आने का तकल्लुफ नहीं करता, तो ऐसे शख्स को अल्लाह भी हिदायत नहीं देता। लहुम फिद दुनिया खिज़्युन, उनके लिए दुनिया में रुसवाई है, व लहुम फिल आखिरत अज़ाबुन अज़ीम, और उन्हीं के लिए आखिरत में ज़बरदस्त अज़ाब है।